तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी को आज की इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपकी बहुत बड़ी प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाला हूँ। तो जैसा कि आप सभी यहाँ पर ऊपर देख पा रहे हो, बैटरी आइकन के बाजू में आपको एक ऑप्शन मिल रहा है हेडफोन कनेक्टिंग का। आपके मोबाइल में ईयरफोन कनेक्ट भी नहीं रहती, उसके बावजूद भी ये आइकन आपके मोबाइल में आ जाता है। और जब आप यूट्यूब पे वीडियो देखते हो या फिर व्हाट्सअप की वीडियो देखते हो तो उस वीडियो में भी बिल्कुल आवाज़ नहीं आती है। तो उसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाला हूँ मैं आज इस वीडियो में। तो प्लीज़ वीडियो पूरी देखना, क्योंकि आज मैं जो सेटिंग आपको बताने वाला हूँ वो बहुत ही डेंजरस हो सकती है। अगर आपने थोड़ा सा भी यहाँ वहाँ कर दिया तो आपके मोबाइल का साउंड हमेशा के लिए डेड हो सकता है। तो वीडियो पूरी जरूर देखना। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। मेरा नाम है प्रसन्न केसरवानी, आप सभी देख रहे हो हमारा यूट्यूब चैनल। अगर आपको और कोई प्रॉब्लम, अगर आपको और कोई परेशानी हो तो आप इस नंबर पर कॉल करके मुझसे बात कर सकते हो और वहाँ पर आप मुझे अपनी प्रॉब्लम बता सकते हो। मैं आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूँगा। तो चलिए आज के वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस, इस ईयरफोन कनेक्टिंग के ऑप्शन को हटाने के लिए आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना पड़ेगा। तो वो एप्लीकेशन क्या है मैं आपको बता देता हूँ। आपको सिंपली अपने मोबाइल के इंटरनेट को ओपन कर लेना है। आप चाहो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी डाउनलोड कर सकते हो या तो फिर प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ से आपको सिंपली अपने प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। अगर आपने यहाँ पर कोई पासवर्ड डाला है तो पासवर्ड आप डाल सकते हो। तो यहाँ से मैंने अपने ऐप का पासवर्ड डाल दिया है। उसके बाद इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। तो आपको सबसे पहले यहाँ सर्च बार पर सर्च करना होगा हेडफोन मोड ऑफ। तो जैसे ही आप ये सर्च करोगे तो यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाएंगे, लेकिन ये सभी फेक ऐप होते हैं तो इनका यूज़ आप बिल्कुल मत करना। तो आपको सबसे फर्स्ट नंबर पर जो ऑप्शन दिख रहा है इस वाले ऑप्शन को आपको क्लिक करना है और इस वाले ऐप को डाउनलोड कर देना है। ये ऐप बहुत ही अमेजिंग है। इस ऐप को यूज़ करने से आपका ईयरफोन कनेक्टिंग का ऑप्शन भी हट जाएगा और आपके मोबाइल में पहले जैसी आवाज़ आने लगेगी। तो इस एप्लीकेशन को आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी डाउनलोड कर सकते हो या तो फिर प्ले स्टोर से भी। और इसको यूज़ कैसे करना है मैं आपको बता देता हूँ, तो वीडियो पूरी ज़रूर देखना। तो आपको सबसे पहले इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेना। जैसा कि आप सभी देख सकते हो यहाँ पर इस एप्लीकेशन को मैंने यूज़ किया है। तो इस एप्लीकेशन को जैसे ही आप ओपन करते हो तो ये आपको याद रहे कि इस एप्लीकेशन को जब आप ओपन करो तो आपका इंटरनेट ऑन रहना चाहिए। तो यहाँ से मैं आपको दिखा देता हूँ, मेरा इंटरनेट भी ऑन है। तो ये एप्लीकेशन ओपन होने के बाद मैं आपको बताऊँगा कि आपको क्या करना है। गाइस, अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर देना यार, क्योंकि आप सभी वीडियो देखते हो, मेरी ट्रिक को भी फॉलो करते हो लेकिन लाइक नहीं करते हो। तो प्लीज़ फटाफट वीडियो को लाइक अब भी कर दो और कमेंट में जरूर बताना कि आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हुई कि नहीं। तो गाइस, अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं कमेंट बॉक्स में रिप्लाई करके आपको उसका सॉल्यूशन बताऊँगा। तो ये एप्लीकेशन ओपन हो रहा है क्योंकि मेरा नेट थोड़ा स्लो चल रहा है, फिर मैं आपको बता दूंगा कि आगे आपको क्या करना है। तो गाइस, अगर आपके मोबाइल में ये एप्लीकेशन ओपन नहीं हो रहा है तो आपको सिंपली अपने मोबाइल के इंटरनेट को ऑफ कर देना है। तो गाइस, मैं आपको बताना भूल ही गया था कि इस एप्लीकेशन का नया अपडेट आ चुका है जो मैं आपको बता नहीं पाया था। तो सिंपली आपको अपने मोबाइल के इंटरनेट को ऑफ कर लेना है। फिर जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को ओपन करोगे तो ये बहुत ही फास्ट ओपन हो जाएगा और आगे की प्रोसेस मैं आपको बता रहा हूँ, तो आप थोड़ा ध्यान से फॉलो कीजिए। तो यहाँ पर इस प्रकार का ऑप्शन आएगा, ये कुछ लोडिंग हो रहा है लेकिन आपको कहीं छेड़छाड़ नहीं करना है, इसको ऑटोमेटिकली लोडिंग होने देना है। फिर यहाँ पर आपके सामने एक गो का ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको गो कर देना है। फिर जैसे ही गो करोगे तो आपको याद रहे दोस्तों, आपको आपके मोबाइल में इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होगा, लेकिन आपको किसी भी ऑप्शन के साथ छेड़छाड़ नहीं करना है। जिस तरह का ऑप्शन है आपको वैसे ही रहना देना है, क्योंकि ये इतने डेंजरस ऑप्शन है कि अगर आप इसके साथ छेड़छाड़ करोगे तो आपके मोबाइल का जो साउंड है वो हमेशा के लिए ख़राब हो सकता है। तो जैसा मैं आपको बताऊंगा वैसा ही करना। तो सिंपली आपको सबसे नीचे ब्लू कलर का रीसेट का ऑप्शन दिख रहा है, उस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप रीसेट पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। तो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा ईयरफोन मोड ऑफ, आपको इसको ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपका ये जो ऐप है ये बंद हो जाएगा। तो आपको एक बार और इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। तो मैं यहाँ से एक बार और इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ। अब मैं आपको बता देता हूँ कि क्या करना है। तो गाइस, जैसा कि आप सभी देख सकते हो यहाँ पर गो का ऑप्शन आ चुका है, तो आपको यहाँ से गो कर देना है। अब आपको रीसेट नहीं करना है, सिर्फ आपको एक ही बार रीसेट करना पड़ेगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पर याद रहे कि जो आपका ये ईयरफोन का ऑप्शन दिख रहा है, अगर ये आपका ऑफ है तो आपको इसको एक बार ऑन करना है और ऑन करने के बाद आपको एक बार और इसको ऑफ कर देना है। और गाइस, अगर आपको याद रहे कि जो ये ईयरफोन का ऑप्शन है अगर ये आपके मोबाइल में ऑन होता है तो आपको सिर्फ एक ही बार इसको ऑफ करना पड़ेगा। तो आप थोड़ा ध्यान से फॉलो कीजिए, मैं आपको एक बार और बता देता हूँ। सबसे पहले तो आपको रीसेट पर क्लिक करके ओके कर देना है। फिर आपका ये जो एप्लीकेशन है ये बंद हो जाएगा। फिर दोबारा से आप इस एप्लीकेशन को ओपन करोगे। उसके बाद क्या करना है कि अगर ये है ईयरफोन का ऑप्शन अगर आपके मोबाइल में ऑफ रहता है तो आपको इसको एक बार ऑन करना पड़ेगा और ऑन करने के जस्ट तुरंत आपको इसको ऑफ कर देना है। इतना करने के बाद आपको क्या करना है, अगर मोबाइल को रीसेट करने के बाद अगर आपके मोबाइल का ये वाला ऑप्शन अगर ऑन रहता है तो आपको सिंपली एक बार क्लिक करके इसको ऑफ कर देना है। तो कुल मिला के मैं आपको डिटेल में बताऊं तो ये वाला ऑप्शन आपका ऑफ रहना चाहिए। तो गाइस, इसके बाद आपके मोबाइल में जो आवाज़ है वो आने लगेगी और कुछ देर बाद यहाँ पर जो ईयरफोन कनेक्टिंग का ऑप्शन आपके पास मिलता है
वो भी हट जाएगा। तो मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो देखने के बाद आपके मोबाइल की आवाज़ पहले जैसी नहीं हुई है तो आप मुझे कॉल करके बता सकते हो या तो फिर व्हाट्सअप में भी बता सकते हो, मैं दूसरा सॉल्यूशन आपको बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए। फिर से नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट ट्रिक के साथ मुलाकात होगी, तब तक के लिए बाय बाय।